बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मंगल 4 मार्च के रोज़ मुल्क भर में मौसम की क्या सूरत-हाल रहेगा। मज़ीद बारिशों के नए सिलसिले आ रहे हैं। बारिशें और बर्फबारी का इम्कान कब से कौन कौन से इलाकों में, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आज मुल्क के महदूद बालाई इलाकों में गरज चमक के साथ हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी की पेशन गोई। जनूबी वस्ती मगरबी हिस्सों में मौसम साफ खुश्क रहने का इम्कान। हालिया बारिशों का सिलसिला मुल्क के बालाई और मगरबी इलाकों में बारिशें, यालाबारी और बर्फबारी बरसाने के बाद कमज़ोर पड़ चुका है। सिलसिला अब महदूद इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात आज भी मुजफ्फराबाद, कोटली, मीरपुर, रावलाकोट, गिलगित, अस्तौर, स्कर्दू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, तीर, चित्राल, सुवात, कालम, मंदियान, बालाकोट, हरीपुर, एबटाबाद, इस्लामाबाद, मारी, रावलपिंडी में तेज़ ठंडी हवाओं के साथ हल्की सी दरमियानी बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान है। बाकी वस्ती जनूबी पंजाब, कराची समेत सिंध भर, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला में कोई बारिश का इम्कान नहीं है। नोट फरमा लें, एक और बारिशों का नया सिलसिला मुल्क में मार्च के दूसरे या फिर तीसरे हफ्ते के दौरान दाखिल होगा और मुख्तलिफ शहरों में मज़ीद बारिशों की तवक्को है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।